So moving forward, now we have one of the highlights of today's program, a public lecture titled Tare Zameen Par by Professor Vasudev Dasgupta. So you're all requested to keep your audio to mute. And if you have any questions, then you can type in the Zoom chat or the YouTube chat, and we will take those questions up. Now, may I request Professor Rajdeep Sen Sharma to introduce the speaker? Thank you, Smita Rupa. It's actually a great pleasure to introduce today's speaker, who actually sits right across my office. Today's speaker is Professor Vasudev Dasgupta of the Department of Theoretical Physics at TIFR Mumbai. Vasudev did his PhD from TIFR from 2003 to 2009. Then he went on for his postdocs at Max Planck Institute for Physics in Munich. Then he joined Ohio State University in CCAPP, which was the big center for astrophysics and astronomy there. And then from 2012 to 2014, he was a postdoctoral fellow at ICTP before coming back and joining TIFR as a faculty in 2014, and he has been here since 2014. Now, Vasudev works on astroparticle physics, on dark matter, on neutrino physics, and he has quite a varied interest in all things which are out of this world. Excellent work by Vasudev has been rewarded with many recognitions. INSA Young Scientist Medal in 2011, the Ramanujan Fellowship in 2015, the Kavli Frontiers Fellowship in 2015. He was an associate of the Indian Academy of Science. More recently, he has won the ICTP Prize in honor of Subramaniam Chandrasekhar in 2019. And in 2020, his pursuits in about astroparticle physics was rewarded with the Swarna Jayanti Fellowship. Basu is an extremely versatile person, and we all benefit from discussing with him just being across the floor. And so without much delay, because we are already delayed a bit, I would basically ask Professor Vasudev Dasgupta to deliver his public lecture. Over to you, Basu. Yeah. So thank you very much for that very kind, perhaps overly kind introduction. It's a real pleasure to be introduced by my friend and very dear colleague, Rajdeep Sen Sharma. It's really an honor to be recognized by my own alma mater and be given this opportunity to present this very wonderful opportunity to speak to the entire TIFR community and perhaps be able to share my excitement for some of the things that I work on and some of the things that I don't work on, but I find very exciting. I thank everyone involved in setting up this Founders Day. We have all challenges, but I really thank everyone who's here and who's taken the efforts to make this happen. So let's move on to the main meat of my talk. So let's see if I can share my screen. Yes, you can see. Okay. All right. So I think you can all see my slides now. Yes, yes. Okay. So I will give this talk in a mixture of English and Hindi. Thoda bahut main Hindi mein bhi bolunga. Agar kuch samajh mein aaye to mujhe poochiye. Main agar English samajh mein aaye to Hindi mein bolunga. Hindi samajh mein aaye to English mein bolunga. To isliye maine thoda content kam hi rakha hai taki do language mein presentation kar sakun. तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हमारा शीर्षक है तारे जमीन पर। आपको समझ में आएगा कि ये शीर्षक मैंने क्यों दिया। पर सबसे पहले हम ये पूछते हैं कि हम कौन हैं और हमें किसने बनाया? Like who are we and what created us?
ये जो प्रश्न है ये बहुत ही इटर्नल, बहुत शाश्वत प्रश्न है, जो मतलब लास्ट 4,000-5,000 सालों से हर तरह के सभ्यता में ये प्रश्न पूछा जा चुका है और इसके बहुत सारे उत्तर है. There are many answers to this question. We are going to focus on one answer. हम एक उत्तर पे आज अपना ध्यान केंद्रित करेंगे और ये उत्तर साइंस के एंगल से आता है. तो ऐसा भी नहीं है कि साइंस कोई और उत्तर नहीं दे सकता इस दो प्रश्न का, पर मैं अपना उत्तर देने वाला हूं आपको, फिर आप मुझे बताइए टॉक के अंत में कि आपको कैसा लगा. सो लेट्स सी. सबसे सीधा उत्तर यह है कि हम परमाणुओं का एक ढेर है. वी आर अ बंडल ऑफ एटम्स. दैट इज आवर आइडेंटिटी. दिस इज हु वी आर. और कैसे परमाणु, कैसे एटम्स, तो ये मैंने यहां पे आपको दिखाया है कि 65% बाय मास, नंबर से नहीं, बाय मास 65% हम ऑक्सीजन है, 18% कार्बन, 18% कार्बन, 10% हाइड्रोजन, 3% नाइट्रोजन, 1% कैल्शियम. कैल्शियम हमारे बोन्स में होता है. नाइट्रोजन कहाँ होता है? जहां भी प्रोटीन पाया जाता है वहां नाइट्रोजन पहुंच जाता है. कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन तो आप समझ ही गए होंगे, क्योंकि 90% तो शायद हमारा शरीर पानी का बना हुआ है, पानी है H2O, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तो वही हो गए. और कार्बन जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं वो सारे कार्बन से ही बने होते हैं, तो कार्बन तो होना ही है. तो कैल्शियम तक तो समझ में आया, और भी हैं, दूसरे एलिमेंट्स भी हैं, पर आप में से काफी लोगों को ये भी पता होगा कि हमारे ब्लड में हेमोग्लोबिन होता है. हेमोग्लोबिन में हमें आयरन की जरूरत पड़ती है, तो हमारे बॉडी में आयरन भी है, 1% से कम है पर है. और भी दूसरे एलिमेंट्स हैं, पर अगर पूछे तो कौन सा एलिमेंट है पीरियडिक टेबल, जो मैंने अभी आपको यहाँ पे स्क्रीन के दाहिने साइड में दिया हुआ है, विच ऑफ द एलिमेंट्स ऑफ द पीरियडिक टेबल, द लास्ट वन, डज द ह्यूमन बॉडी नीड. तो मेरे हिसाब से ये एलिमेंट है आयोडीन. तो नमक में बोलते हैं ना कि नमक में आयोडीन की जरूरत पड़ती है. क्यों? क्योंकि आयोडीन की कमी होने से थायराइड काम करना बंद कर देता है, तो हमें आयोडीन की जरूरत है. और औसतन, ऑन एवरेज, ह्यूमन बॉडी में 2-3 मिलीग्राम आयोडीन पाया जाता है. तो हमारा मान लीजिए वजन 70 किलो है, तो उसमें 2-3 मिलीग्राम आयोडीन भी है. तो ये है हमारा रासायनिक परिचय कि हम परमाणुओं का भंडार है. हम वी आर अ बंडल ऑफ एटम्स एंड वी आर अ बंडल ऑफ डिफरेंट काइंड्स ऑफ एटम्स. तो काफी वैरायटी है कौन से परमाणु पाए जाएंगे हमारे शरीर में, इसमें काफी वैरायटी है. और मैंने मेन जो रासायनिक तत्व है हमारे शरीर में उनको यहाँ पे दिखाया है. तो चूंकि हम काफी बात करेंगे इस पीरियोडिक टेबल के बारे में, हम एक मिनट और समय लेते हैं, पीरियोडिक टेबल के तरफ अपना ध्यान केंद्रित करेंगे और देखेंगे कि ये जो सारे एलिमेंट्स है वो कहाँ बैठे हैं. तो देखिए, ये जो पीरियोडिक टेबल है इसमें सबसे ऊपर वाले रो में है हाइड्रोजन और हीलियम. ये बहुत हल्के होते हैं. इसमें हाइड्रोजन में सिर्फ एक प्रोटॉन है और एक इलेक्ट्रॉन, और हीलियम में एक प्रोटॉन और एक दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन. तो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूलर एटॉमिक वेट एक होगा और इसका 4 होगा, और ऐसे दूसरे बाकी एलिमेंट्स भी हैं, तो लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, नियॉन. फिर देखिए सोडियम आ गया, मैग्नीशियम. अब मेटल्स आने शुरू हुए, जैसे एल्यूमिनियम हमें पता है, फिर सिलिकॉन, फॉस्फोरस, सल्फर, क्लोरीन, आर्गन. ये तो सारे इनर्ट गैसेस हैं, आप लोगों को पता ही होगा. इसके बाद के जो सारे एलिमेंट्स हैं ये थोड़े हेवियर वाले एलिमेंट्स हैं. जैसे आप देखिए यहाँ पे आयरन आ गया, उसके बाद कोबाल्ट, निकेल, कॉपर, जिंक. इतना तक तो हमें मालूम होता है, मुझे तो पहले 30 याद भी हैं. इसके बाद वाले जो एलिमेंट्स हैं वो हमें ज्यादा याद नहीं रहते हैं. पर देखिए आयोडीन यहाँ बैठा है, ये 5वें रो में है, यहाँ पे आयोडीन बैठा है. तो काफी हैवी एलिमेंट है. आयोडीन का एटॉमिक नंबर है 53, वेट कुछ 100 के आसपास होना चाहिए, डबल ही मान के चलिए. तो ये है पीरियोडिक टेबल, और हम इनमें से कुछ एलिमेंट से बने हुए हैं, ज्यादातर ऑक्सीजन. आप देख लीजिए 65%, ऑलमोस्ट 2/3 ऑक्सीजन
और ऑक्सीजन यहाँ है, सेकेंड रो में बैठा है. उसके बाद नेक्स्ट हाईएस्ट 18% कार्बन, वो भी उसके पास में ही है, राजदीप और मेरे ऑफिस के तरह आसपास. हाइड्रोजन काफी हल्का है. एक्चुअली देखा जाए तो नंबर के हिसाब से हाइड्रोजन काफी सारा है, पर वेट के हिसाब से कम, क्योंकि हाइड्रोजन का वेट 1 है, ऑक्सीजन का 16, तो उसके लिए ऑक्सीजन थोड़ा भारी पड़ जाता है. तो ये है हमारा रासायनिक परिचय. पर हम अब एक प्रश्न का तो हमने एकदम पहले ही स्लाइड में उत्तर दे दिया कि हम कौन है. हम परमाणुओं का भंडार है, वी आर अ बंडल ऑफ एटम्स. पर अब दूसरे प्रश्न का उत्तर देना है कि हम आए कहां से. तो एक उत्तर तो साधारण सा उत्तर है कि हाँ, हमारे माता पिता ने हमें जन्म दिया तो ये हमारा परिचय है. पर ये तो चलिए सोशल या बायोलॉजिकल परिचय कह सकते हैं. पर हमें इससे थोड़ा और डीप जाना है, हमें थोड़ा और पता करना है कि हमारे ये एटम्स कहाँ से आए. तो हमारे शरीर में 70 किलो मान के चलिए एडल्ट ह्यूमन बीइंग का वेट होता है, तो उसमें 7 के बाद 27 शून्य, इतने सारे एटम्स होते हैं हमारे शरीर में लगभग, कुछ ज्यादा कुछ कम. तो 7 × 10^27 इतने एटम्स हैं हमारे शरीर में. पर आप कहेंगे कि अरे, हमें हमारे माता पिता ने जन्म दिया तो ये एटम्स वहीं से आए. बात गलत है, ये बात सही नहीं है. एक्चुअली जब हमारा जन्म हुआ था तो हमारा वजन करीब करीब 3.5 किलो था, और तब हमारे शरीर में मात्र 3.5 × 10^26 एटम्स थे, लगभग 1/20, 1/20th of what we have now as an adult. तो ये 20 गुना जो हमारा एटम का संख्या बढ़ गया बॉडी में, ये कहाँ से आया? तो ये सारे जो एटम्स हमने इकट्ठे किए हमारे बॉडी में, ये कहाँ से आए? केमिस्ट्री तो ये कहता है कि हम एटम्स बना नहीं सकते. अब अगर एक बॉक्स है जिसमें आपने ढक्कन अच्छे से लगा के रखा है और उसमें 100 ऑक्सीजन एटम्स हैं, तो अब अगर बाहर से ऑक्सीजन एटम्स आ नहीं रहे हैं तो 100 ऑक्सीजन एटम्स 100 ही रहेंगे, कहीं और जाने वाले नहीं. तो ये केमिस्ट्री का तो बड़ा कड़ा शासन है हमारे ऊपर कि हम एटम्स की संख्या बदल नहीं सकते. तो हमारे बॉडी में जो एटम्स की संख्या 20 गुना हो गए हैं, ये कैसे हुआ? ये इस तरह से हुआ कि हमने भोजन खाया, यू नो, वी एट फूड. सो दीज एटम्स कम फ्रॉम द अर्थ इन टर्म्स ऑफ फूड, वाटर एंड एयर. हमने हवा सांस के सामने सांस लिया अंदर, तो उसमें हमारा ऑक्सीजन अंदर गया. हमने पानी पिया, उसमें हाइड्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है. और हमने भोजन ग्रहण किया, तो भोजन में ज्यादातर कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और बाकी जो ये जो कम परिमाण वाले जो एटम्स हैं, जैसे मैंने कहा आयोडीन सॉल्ट से मिलता है, कैल्शियम दूध से मिलता है, तो वो बाकी जो सारे एटम्स हैं, हम बाकी जो सारे परमाणु हैं, वो हमने भोजन के हिसाब से ग्रहण किया. अच्छा, पर ये भोजन क्या है, ये कहाँ से आया? इसके पीछे का सारा खेल है सूरज की रोशनी का. क्योंकि ऐसे अगर आप कहेंगे कि आप एक मुट्ठी कैल्शियम खा लें, तो हमारा शरीर उस कैल्शियम को पकड़ के रख नहीं सकता, हम उसको एब्जॉर्ब नहीं कर सकते. तो हमें ये एटम्स इकट्ठा करने के लिए दूसरे चीजों का सहारा लेना पड़ता है. तो उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट सहारा हम लेते हैं प्लांट्स का, पौधों का. पौधे पृथ्वी से ये एटम्स सही तरीके से सजा के भोजन के रूप में उसे तैयार करते हैं. और ये कैसे कर पाते हैं? फोटोसिंथेसिस के माध्यम से. तो जैसे हम कोयला खा लेंगे तो हमें कोई पौष्टिकता उससे मिलेगी नहीं, पर कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन है जो कि वाटर के साथ मिलकर शुगर और ऑक्सीजन बनता है फोटोसिंथेसिस के माध्यम से पौधों में. और जैसे गन्ना हो गया, गन्ना शुगर है, तो वो गन्ने का रस हम पिएंगे तो फिर ये कार्बन हमारे बॉडी में ऐड होगा. कभी कभार थोड़ा ज्यादा ही हो जाता है. और तो एक तरीके से ये भी मान के चलिए कि यू नो, जो मोटापा जो बढ़ रहा है हमारा, वो भी सूरज
कि रोशनी का ही एक इफेक्ट है, तो दोष देना है तो सूरज को भी दे सकते हैं। तो ये हो गया कि हमने परमाणु इकट्ठे कैसे किए, कैसे इकट्ठे किए, हमने पृथ्वी से परमाणु इकट्ठे किए खाद्य के माध्यम से, इन द फॉर्म ऑफ फूड। और ये कैसे संभव हुआ? इस तरह से संभव हुआ कि ये जो पौधे हैं वो सूरज की रोशनी का उपयोग करके, नो यूजिंग सोलर एनर्जी, दे कन्वर्ट अनयूजेबल एटम्स टू यूजेबल एटम्स। तो ऐसे हमने हमारे परमाणु इकट्ठे किए। अब थोड़ा सूरज के बारे में भी बात करते हैं। तो सूरज क्या है? सूरज हाइड्रोजन का एक बहुत बड़ा गोला है, और सूरज का जो ऊर्जा हम कह रहे हैं कि हम उपयोग करते हैं, वी यूज सोलर एनर्जी, वेयर डज दिस एनर्जी कम फ्रॉम? ये सूरज का जो ऊर्जा है ये कहां से आता है? पहले ये सोचा जाता था कि हाइड्रोजन या कार्बन जो भी है सूरज में वो जलता है, जैसे हम पेट्रोल जलाते हैं वैसे ही सूरज में कुछ जलता है, तो उससे हमें रोशनी मिलती है। पर ये बात नहीं है। सूरज में न्यूक्लियर रिएक्शंस होते हैं, और ये पहली जगह है जहां किसी एक तरह के एलिमेंट दूसरे तरह के एलिमेंट में रूपांतरित होते हैं। जैसे आप हाइड्रोजन से स्टार्ट करके हीलियम बना सकते हैं, ये केमिस्ट्री में संभव नहीं है, पर ये न्यूक्लियर केमिस्ट्री में या न्यूक्लियर फिजिक्स कहें तो उसमें संभव है। और इसके लिए थोड़े एक्सट्रीम कंडीशंस की जरूरत होती है। तो तारों में प्रेशर भी ज्यादा होता है, डेंसिटी भी ज्यादा होता है, टेम्परेचर भी बहुत होता है, तो वहां वैसे कंडीशंस में, वैसे एनवायरमेंट में ये न्यूक्लियर रिएक्शन संभव है। हमारे पृथ्वी पे भी संभव है, पर न्यूक्लियर रिएक्टर्स के अंदर, तो उसकी बात हम आज नहीं करेंगे। तो सूरज में क्या हो रहा है? सूरज में मोटा मोटी बात करें तो चार हाइड्रोजन एटम आपस में मिलते हैं और एक हीलियम एटम बनाते हैं। इस प्रोसेस में आप देखिए, हाइड्रोजन में चार प्रोटॉन है और हमने चार प्रोटॉन की जगह यहां दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन हो गए, तो कुछ तो बीच में हुआ। देखिए फिर यहां पे दो और एलिमेंट्स जुड़ गए, ये हाइड्रोजन मिलके यहां ड्यूटेरियम बना, टू हाइड्रोजन, और उसमें एक और हाइड्रोजन जुड़ा, तो हमने करीब करीब ये मान के चलिए कि छह हाइड्रोजन का उपयोग किया, यानी कि छह प्रोटॉन मान के चलिए, और मिल गए हमको अंत में दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन और दो हाइड्रोजन, यानी कि दो प्रोटॉन। तो छह के छह रहे पर दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन में रूपांतरित हुए। यह है न्यूक्लियर रिएक्शन। और इस रिएक्शन के माध्यम से रोशनी एनर्जी का उत्पाद होता है। तो जैसे देखिए, इस स्टेप में जब ड्यूटेरियम और हाइड्रोजन मिले और थ्री हीलियम का उत्पाद हुआ, तो उस स्टेप में यहां पे रोशनी निकली, इसको गामा रे कहते हैं। तो टोटल मिला के यहाँ पे 26.4 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी इस स्टेप में निकलता है। तो जरूरत नहीं है हमें इतना डिटेल में जाने की, मोटा मोटी बात करें तो एनर्जी का आउटपुट हुआ। पर ध्यान रखिए, वो प्रोटॉन न्यूट्रॉन में बदला तो ये संभव तभी है जब साथ में कुछ और भी एमिट हो, और उसको हम कहते हैं न्यूट्रिनो। तो जैसे देखिए, ये प्रोटॉन का न्यूट्रॉन बना तो यहां दो न्यूट्रिनो भी निकले। तो ये न्यूट्रिनो क्या है? ये न्यूट्रिनो इलेक्ट्रॉन जैसा ही है, एक बहुत छोटा पार्टिकल है जो न्यूक्लियर रिएक्शंस में निकलता है। ये इसका वजन इलेक्ट्रॉन के मुकाबले 1,00,000 गुना से भी ज्यादा कम है, और इसमें कोई चार्ज नहीं है, तो आप इसको मैग्नेट से या करंट से आप इसको बेंड नहीं कर सकते, इसके ट्रैजेक्टरी को, ये सीधे लाइन में ट्रैवल करता है, और ये बहुत ही नॉन इंटरैक्टिंग है। ये बिल्कुल, मतलब जैसे आप मान लीजिए रोशनी है तो वो रिफ्लेक्ट करता है, रिफ्रैक्ट करता है, आप
अगर बहुत रोशनी डाले किसी चीज पे तो वो गर्म हो जाता है. न्यूट्रिनो ऐसा नहीं है. न्यूट्रिनो बड़े अपने मजे में रहता है, वो किसी से बात नहीं करता, किसी से मिलता जुलता नहीं है, वो मीलों तक आप मान के चलिए वो आपके अंदर से चला जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा. ये बहुत ही नॉन इंटरैक्टिंग सा उपपरमाणविक कण है. तो ये है न्यूट्रिनो. और हमें इससे ये न्यूक्लियर रिएक्शन से ये पता चलता है कि हाँ, कि अगर रोशनी निकलेगी न्यूक्लियर रिएक्शन से तो न्यूट्रिनो भी निकलेंगे, और कितने निकलेंगे वो भी हमें पता है. जैसे यहाँ पे दो गैमा फोटॉन्स के साथ दो न्यूट्रिनो निकल रहे हैं, और हमने इन न्यूट्रिनो को भी देखा है. इन न्यूट्रिनो को हमने एक्सपेरिमेंट्स में मेजर किया है, और इसलिए हम जानते हैं कि हमारा ये जो थ्योरी है, या हम ये जो कहानी आपको बता रहे हैं कि सूरज की रोशनी कैसे निकलती है, ये सही है, क्योंकि हमने ये न्यूट्रिनोज को मेजर किया है. और इसके लिए 2002 में नोबेल प्राइज दिया गया था रे डेविस को, क्योंकि इन्होंने सूरज से आते हुए ये न्यूट्रिनोज को पहली बार मेजर किया. बाकी लोगों की बात हम बाद में करेंगे. जैसे यहाँ पे मासातोशी कोशिबा हैं, इनको नोबेल प्राइज मिला सेम 2002 साल में न्यूट्रिनोज डिटेक्ट करने के लिए, बट दूसरे तरह के तारों से, जिसको हम सुपरनोवा कहेंगे, और उस पर बाद में आते हैं. पर एक मजेदार बात यह हुई कि हमें पता था कि कितने न्यूट्रिनो आने चाहिए, क्योंकि हमें पता था कि सूरज से कितनी रोशनी आती है, और रोशनी और न्यूट्रिनोज का टाइट कनेक्शन है. तो हमें पता था कि कितने न्यूट्रिनो आने चाहिए, पर हमें लगभग लगभग एक तिहाई न्यूट्रिनो ही मिले. 33% रफली वी गॉट ऑफ व्हाट वी एक्सपेक्टेड. तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम था, और इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हुआ काफी बाद में, जब ये समझ में आया कि न्यूट्रिनो बहुत अलग तरह का पार्टिकल है. उसके बारे में हम एक मिनट में आपको बताएंगे. पर इसके डिटेक्शन के लिए फिर बाद में 2015 में आर्थर मैकडोनाल्ड को नोबेल प्राइज मिला, और इससे जिसको कहते हैं कि सोलर न्यूट्रिनो प्रॉब्लम का समाधान हुआ. क्योंकि ये एक प्रॉब्लम था कि हमें पता था कि सूरज में कितनी रोशनी बनती है, तो हमें ये आइडिया था कि कितने न्यूट्रिनो बनने चाहिए, पर हमने जब न्यूट्रिनोज डिटेक्ट किया तो उतने न्यूट्रिनोज हमें मिले नहीं. तो ये थोड़ा प्रॉब्लम था, और ये प्रॉब्लम फिर सॉल्व हुआ जब हमने ये साबित किया कि न्यूट्रिनोज कुछ अलग कर रहे हैं. तो क्या अलग कर रहे हैं वो मैं अब आपको बताऊंगा. न्यूट्रिनोज दूसरे पार्टिकल्स के मुकाबले थोड़े अलग हैं. जैसे आपको मैं एक इलेक्ट्रॉन भेजूंगा तो आपको एक इलेक्ट्रॉन मिलेगा. न्यूट्रिनो ऐसा नहीं है. न्यूट्रिनो तीन प्रकार के आते हैं. तो यहाँ पे जैसे आपके स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा कि मैंने यहाँ पे रखा हुआ है कि देर तीन तरह के न्यूट्रिनो हैं. एक को कहते हैं इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो. यही जो है न्यूट्रिनो जो मेनली न्यूक्लियर रिएक्शन में बनता है, और इसको हम डिटेक्ट कर सकते हैं और इसी को हम बनाते हैं. पर ये न्यूट्रिनो दूसरे न्यूट्रिनो में रूपांतरित हो सकता है. जैसे न्यू ई न्यू म्यू बन सकता है, न्यू म्यू न्यू टाउ बन सकता है, न्यू ई न्यू टाउ बन सकता है, एंड बैक एंड फोर्थ. ये अदला बदली होती रहती है. और ये अदला बदली कैसे होती है? समय के साथ या ट्रैवल डिस्टेंस के साथ. तो जैसे यहाँ पे मैंने दिखाया है कि आप अगर मान लीजिए इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो तैयार करते हैं कहीं पे, और वो चला जा रहा है, तो उसका दूसरे न्यूट्रिनो जैसे मान के चले म्यूऑन न्यूट्रिनो न्यू म्यू के हिसाब से मिलने का जो प्रोबेबिलिटी है, जो चांस है, वो ऐसे ऑसिलेट करता है. इसको न्यूट्रिनो ऑसिलेशन कहते हैं. और इसको समझने का एक सही तरीका इस, आप ऐसे मान लीजिए कि न्यूट्रिनो के अंदर एक घड़ी है, और आप नाम देते हैं कि अगर घड़ी के दोनों हाथ साथ में हैं तो उसको हम इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो कहते हैं, और घड़ी के दोनों हाथ अगर एकदम ऑपोजिट डायरेक्शन में हैं तो उसको हम म्यूऑन न्यूट्रिनो कहेंगे. तो अगर ऐसा है और मैं एक घड़ी है उसको अपने दोस्त को ऐसे भेजता हूं, मान लीजिए कि बॉल के तरह मैं उसको थ्रो करता हूं, तो क्या होगा? ये जो घड़ी है, जाते वक्त घड़ी के कांटे घूमेंगे, और कभी कभी ये इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो जैसा दिखेगा जब हाथ साथ में आएंगे, और कभी कभी ये म्यूऑन न्यूट्रिनो जैसा दिखेगा जब हाथ एक दूसरे के ऑपोजिट साइड जाएंगे. तो ये बिल्कुल यही होता है न्यूट्रिनो के साथ. बट जैसे यहां पे मैंने घड़ी आपको दिखाई, दो कांटों वाली घड़ी दिखाई, यहां तीन कांटों वाली घड़ी चाहिए हमें, और फिर तीन न्यूट्रिनोज का ऐसे ऑसिलेशन होता है.
तो इसकी वजह से क्या होता है कि हम मान लीजिए इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो भेजना चाहते हैं किसी को, जैसे सूरज हमें इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो भेज रहा है, पर मिलने वाले को इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो सारे नहीं भी मिल सकते, थोड़े कम भी मिल सकते हैं। तो उसका कारण यह है न्यूट्रिनो ऑसिलेशन, और ये साबित करने के लिए नोबेल प्राइज मिला आर्ट मैकडोनल्ड और उनके साथियों को। सो दिस वॉज द एक्सप्लेनेशन ऑफ द सोलर न्यूट्रिनो प्रॉब्लम, दैट न्यूट्रिनोज ऑसिलेट बिकॉज दे चेंज फ्लेवर। ओके, तो हमने अभी तक तो ये आपको ये बता दिया कि हम तारों से हम परमाणुओं का ढेर हैं, ये परमाणु हमने पृथ्वी से इकट्ठे किए, वी एक्वायर्ड दिस एटम्स फ्रॉम द अर्थ यूजिंग द एनर्जी ऑफ द सन, एंड द सोर्स ऑफ सन्स एनर्जी आर न्यूक्लियर रिएक्शंस। सूरज की रोशनी का, सूरज के ऊर्जे का स्रोत न्यूक्लियर रिएक्शन है जिससे न्यूट्रिनो भी निकलते हैं, तो न्यूट्रिनो का यहाँ पे कनेक्शन आ गया। पर अब दूसरा प्रश्न, ये सारे परमाणु कहाँ से आए? पृथ्वी पे ये जो सारे परमाणु हैं, ये आए कहाँ से? तो इस तरह के प्रश्न का एक उत्तर हमेशा होता है कि अरे ब्रह्मांड में बिग बैंग हुआ था तो सारे एलिमेंट्स वहीं तैयार हुए होंगे। तो ये भी एक ऐसी जगह है जहां पे हमें कुछ नया सीखने को मिलता है। ब्रह्मांड की जब सृष्टि हुई थी, ब्रह्मांड बहुत गर्म था और बहुत डेंस था, बहुत ठोस था, और वैसे कंडीशंस में सिर्फ हाइड्रोजन, हीलियम और लिथियम का उत्पाद हो सकता है। ओनली हाइड्रोजन, हीलियम एंड लिथियम कैन बी मेड। रफली मान के चलिए कि इनके जो न्यूक्लियस हैं, यू नो, हर एटम के अंदर एक न्यूक्लियस होता है और उसके आजू बाजू इलेक्ट्रॉन्स घूमते हैं, तो ये न्यूक्लियस रफली 5-10 मिनट बाद बने बिग बैंग के, और यूनिवर्स बहुत गर्म था इसीलिए इलेक्ट्रॉन के, तब ये इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस साथ में जुड़ सके। पहली बार इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस साथ में जुड़े और एटम्स का उत्पाद हुआ। हाइड्रोजन एटम बना, उसके बाद हीलियम एटम बना और लिथियम एटम बना। इसके पहले 3-4 मिनट के वक्त पे क्या बना था? न्यूक्लियस। अब एटम जुड़ा तो इलेक्ट्रॉन जुड़ा तो एटम बना। सो दिस वॉज द क्रिएशन ऑफ हाइड्रोजन, हीलियम एंड लिथियम। लेकिन मजे की बात है कि इसके बाद, बिकॉज द यूनिवर्स वॉज सो हॉट, इट एक्सपेंड्स वेरी रैपिडली एंड बिकम्स वेरी डाइल्यूट। यूनिवर्स बहुत तेजी से बड़ा हो जाता है और दूसरे जो रासायनिक तत्व हैं, दूसरे जो एलिमेंट्स हैं, वो बन नहीं पाते सफिशियंट क्वांटिटी में, तो बिल्कुल बन नहीं पाते। तो और जो दूसरे जो एलिमेंट्स हैं ये सारे पीरियोडिक टेबल में, ये बिग बैंग में नहीं बन सकते। तो प्रश्न फिर वही आता है कि हमें तो पता है कि हम कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कैल्शियम, आयोडीन, ये सारे एलिमेंट्स से भी बने हैं, तो ये सारे एलिमेंट्स कहाँ से आए? इस प्रश्न का उत्तर हम देंगे। इस प्रश्न का उत्तर ये है कि दूसरे न्यूक्लियर रिएक्शंस संभव हैं। देर आर अदर न्यूक्लियर रिएक्शंस विच कैन कन्वर्ट लोअर मास एलिमेंट्स टू हायर मास एलिमेंट्स। सो सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस इसमें है जिसको कहते हैं अल्फा प्रोसेस। अल्फा मतलब हीलियम का न्यूक्लियस जिसमें दो न्यूट्रॉन और दो प्रोटॉन होते हैं, जैसे यहां पे मैंने लिख के रखा है। तो आप जैसे कार्बन के साथ एक हीलियम न्यूक्लियस जोड़ देंगे तो ऑक्सीजन बन जाता है, उसमें थोड़ा सा एनर्जी निकलता है। और ये देखिए इसी तरह से दूसरे सारे एलिमेंट्स बन रहे हैं, आयरन और निकल तक, और ये सारे न्यूक्लियर रिएक्शंस में एनर्जी बाहर निकलता है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, तो यानी कि ये अच्छा है क्योंकि यूनिवर्स को एक्सोथर्मिक रिएक्शंस पसंद है, क्योंकि इससे बाकी जो चीजें हैं उनका एनर्जी कम हो जाता है, तो ये फेवरेबल है। ऐसे रिएक्शंस ब्रह्मांड में ज्यादातर होते हैं, पर ये रिएक्शंस होने के लिए फिर भी आपको बहुत सारे परिमाण में अल्फा पार्टिकल्स की जरूरत है। तो ये कहाँ मिलेंगे? ये तारों में मिलेंगे। पर एक और बात गौर कीजिए कि हमने शुरू किया कार्बन से, पर मैंने तो आपको बताया है कि ब्रह्मांड में पहले क्या बना था? हाइड्रोजन, हीलियम और लिथियम। तो ये कार्बन कहां से आ गया? तो ये बहुत ही
बहुत ही मजेदार और बहुत ही रोचक कहानी है इसकी, पर कहानी थोड़ी लंबी है, आज इस पे हम नहीं चर्चा करेंगे। इतना ही कहेंगे कि एक और प्रोसेस है जिसको कहते हैं ट्रिपल अल्फा प्रोसेस, कि जिसमें कि एक हीलियम नहीं तीन हीलियम न्यूक्लियस साथ में आते हैं और उससे कार्बन बनता है। तो वो हमने आज दिखाया नहीं है आपको, पर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही रोचक एक प्रक्रिया है जिससे कार्बन का उत्पाद होता है। ये तारों के गर्भ में भी हो सकता है और दूसरी जगह में भी होता है, पर ब्रह्मांड में, अर्ली यूनिवर्स में, बिग बैंग के टाइम में नहीं होता है। तो कार्बन इज क्रिएटेड इन द कोर्स ऑफ स्टार्स, एंड देन वंस यू क्रिएट कार्बन यू कैन क्रिएट अदर एलिमेंट्स यूजिंग द अल्फा प्रोसेस। ये है आइडिया। तो जैसा मैंने आपको कहा कि ये जो सारे एलिमेंट्स हैं ये अल्फा प्रोसेस से बनते हैं, और ये कहां बनते हैं, तो ये पीरियोडिक टेबल फिर से हम देख रहे हैं। इसमें आप देखिए मैंने कलर कोड किया है, आई हैव कलर कोडेड द एलिमेंट्स। ये ब्लैक में जो है वो अर्ली यूनिवर्स में बनते हैं, बैंगनी जो है पर्पल ये कॉस्मिक रेज में बनते हैं, इनको आज हम थोड़ा इग्नोर करेंगे। उसके बाद के जो सारे एलिमेंट्स हैं जो कि ये ब्लूइश कलर में है या ऑरेंज या येलो कलर में है, ये सारे के सारे एलिमेंट्स तारों में बनते हैं। तो जो ब्लू वाले हैं वो एक टाइप के तारों में बनते हैं और उसके बाद वाले दूसरे टाइप के तारों में, और उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। ध्यान दीजिए कि देखिए जैसे कार्बन है ये कह रहे हैं कि एक्सप्लोडिंग मैसिव स्टार्स में बनता है, इसको हम सुपरनोवा कहते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे, पर ये थोड़ा बहुत लो मैस स्टार्स में भी बन जाता है। ऑक्सीजन ऑलमोस्ट कंप्लीटली सुपरनोवा में बनता है, तो हम तो 65% ऑक्सीजन है तो हमें उस पर चर्चा करनी पड़ेगी। दूसरे एलिमेंट्स की बात करेंगे, जैसे देखिए कैल्शियम, ये हमारे हड्डियों में बोन्स में है कैल्शियम, ओके। आयरन हीमोग्लोबिन में होता है, तो इसके भी बारे में हमको बात करनी पड़ेगी। और फिर देखिए सबसे लास्ट में यहाँ आयोडीन, इसके लिए हमें किसी और दूसरे तारों की जरूरत पड़ेगी। तो चलिए हम एक एक करके इन पे चर्चा करते हैं। याद रखा जाए ये जो सारे एलिमेंट्स हैं ये तारों में बनेंगे, तो ये मुझे आपको कन्विंस करना होगा, आप मेरी बात ऐसे ही नहीं मान लीजिए, मैं आपको कन्विंस करने की कोशिश करूंगा। तो क्या होता क्या है कि पहले कोई भी जो तारा होता है उसमें हाइड्रोजन हीलियम में कन्वर्ट होता है न्यूक्लियर रिएक्शंस, और इसी के तरह हीलियम के बाद दूसरे कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन ये सब बनता रहता है, सिलिकॉन आयरन तक बनता है। और उसके बाद जो ज्यादा जो महाकाय तारे होते हैं, जो मैसिव स्टार्स होते हैं, 8 गुना हमारे सूरज से 8 गुना ज्यादा मैसिव, उन तारों में लास्ट में जाके अंदर में ये आयरन का एक कोर बन जाता है, लोहे का एक कोर बन जाता है। और ये कोर बनने के बाद इसका और कोई न्यूक्लियर रिएक्शन हो नहीं पाता है, वो ग्रेविटेशनली कोलैप्स करता है, और इस कोलैप्स की वजह से ये तारा ऊपर से, जैसे आप मान के चलिए कि एक बिल्डिंग जैसे धस सकता है, वैसे ही तारा धसता है। और धस के जब ये तारा संघनित होता है, जब कॉन्सेंट्रेटेड हो जाए, सुपरनोवा एक्सप्लोजन कहते हैं। और इस प्रोसेस में न्यूट्रिनोज एमिट होते हैं एकदम अंदर से, और ये न्यूट्रिनो तारा के बाहर के जो लेयर्स हैं उनको हीट देते हैं, गर्म करते हैं, उसकी वजह से ये तारा और भी ज्यादा एक्सपेंड होता है, और भी ज्यादा एक्सप्लोड होता है। और फिर लास्ट में जो अंदर ये जो कोर बच जाता है जिसको प्रोटो न्यूट्रॉन स्टार कहते हैं, ये प्रोटो न्यूट्रॉन स्टार और भी सारे न्यूट्रिनोज एमिट करके ठंडा हो जाता है और फिर न्यूट्रॉन स्टार बनता है, और उसमें सिर्फ न्यूट्रॉन होते हैं ये। और इसका मान के चलिए करीब करीब पहला जो तारा था ये बड़ा वाला तारा, महाकाय तारा, जो मान के चलिए हमारे सूरज से 8-10 गुना भारी है, उसका रेडियस 1,00,000 किलोमीटर हो सकता है। और ये न्यूट्रॉन स्टार मास में मान के चलिए सूरज के जितना ही है कि उससे थोड़ा ज्यादा है, लेकिन उसका रेडियस 10 किलोमीटर है, बहुत कम। तो ये बहुत ही घना होता है, बहुत ही डेंस होता है। तो न्यूट्रॉन स्टार्स आर वेरी डेंस एंड दे आर मेड ऑलमोस्ट एंटायरली ऑफ न्यूट्रॉन्स। तो अभी तक हमने क्या बताया कि तारे जैसे जैसे बूढ़े होते जाते हैं उनमें
दूसरे दूसरे केमिकल्स बनते हैं, दूसरे दूसरे एलिमेंट्स बनते हैं न्यूक्लियर रिएक्शंस की वजह से, और फिर लास्ट में अगर आप बहुत ही भारी तारा है तो लास्ट में ये तारा फूटता है, एक्सप्लोजन होता है, सुपरनोवा कहते हैं उसको, और ये जो सारा बाहर का मटेरियल है वो ब्रह्मांड में स्प्रेड हो जाता है एक्सप्लोजन की वजह से, और अंदर ये जो न्यूट्रॉन स्टार है वो पड़ा रह जाता है, कभी कभार ब्लैक होल भी बनता है। तो एक एग्जांपल देते हैं आपको ऐसे तारा की, ये सुपरनोवा 1987 है, ये नामकरण ऐसे होता है कि जो 1987 में देखा गया पहला सुपरनोवा उसका नाम है सुपरनोवा 1987A। तो ये 23 फरवरी 1987 को देखा गया था, और ये देखिए ये सुपरनोवा 1987 है, बहुत ही मतलब दिवाली सामने आ रही है, आपको देख के कुछ वैसा ही लगेगा शायद। अब हम क्या करेंगे कि इस सुपरनोवा एक्सप्लोजन को थोड़ा डिटेल में देखेंगे। तो ये सुपरनोवा एक्सप्लोजन का एक वीडियो है जो कि नासा के चंद्र टेलीस्कोप पे काम करने वाले लोगों ने बनाया है, तो हम उसको थोड़ा देखते हैं। तो फिर से वही जो पिक्चर मैंने आपको पहले दिखाया, दिस इज द सेम पिक्चर सुपरनोवा 1987A, नाउ इन स्लाइटली लोअर रेजोल्यूशन, थोड़ा रेजोल्यूशन कम है क्योंकि वीडियो है, तो हम इसको देखेंगे। तो ये जो सुपरनोवा 1987 था, इसको बहुत ही डिटेल में स्टडी किया गया, और जैसा आप देख रहे हैं ये आपको पहले ग्रीन कलर दिखा, ये ऑप्टिकल में है, ये हमारा विजुअल बैंड है, फिर आपको ये रेड कलर में दिखा, वो इंफ्रा रेड में है जो हमें नहीं दिखता है, पर वो जो कलर है वो ये बताता है कि बहुत डस्ट है उसमें। डस्ट मतलब है कि ये जो सारे एलिमेंट्स तैयार हुए और फूट के बाहर निकल रहे हैं तो उसका डस्ट है ये, और ये ब्लू में आपको ये एक्सरे दिख रहा है, तो इसका मतलब ये है कि जो न्यूक्लियर रिएक्शंस हो रहे हैं और अलग अलग जो एलिमेंट्स बन रहे हैं उसकी वजह से ये एक्सरेज भी निकलते हैं। तो ये जो तारा है ये हमसे करीब करीब मान के चलिए, हमारा जो गैलेक्सी है आकाशगंगा, इसका साइज 10 किलो पार्सेक के आसपास है, 14 किलो पार्सेक शायद है, और ये उससे मान के चलिए कुछ 3 या 4 गुना दूर है, 50 किलो पार्सेक पे ये सुपरनोवा एक्सप्लोजन हुआ था, और ये आज तक का देखा गया मतलब टेलीस्कोप के आविष्कार के बाद से सबसे करीब का सुपरनोवा है। तो बहुत ही एक्सेप्शनल इवेंट था ये, और 1987 में ये सुपरनोवा हमें देखने को मिला था। तो इस तरह के और भी दूसरे भी सुपरनोवा हैं, ये एक नहीं है ऐसे, आजकल तो वी सी थाउजेंड ऑफ दी सुपरनोवी एवरी ईयर, नॉट इन सच ग्रेट डिटेल, इतने डिटेल में हम हर एक को नहीं स्टडी कर पाते हैं, पर मैंने आपको सबसे अच्छा वाला दिखाया। दो तरह के सुपरनोवा होते हैं, आज हम उस पर ज्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे। ये जो सुपरनोवा मैंने आपको कहा इसको कोर कोलैप्स सुपरनोवा कहते हैं, क्योंकि अंदर का जो है कोर वो कोलैप्स हो गया, इसलिए इसको कोर कोलैप्स सुपरनोवा कहते हैं। और इस तरह के सुपरनोवा में बहुत सारे न्यूट्रिनोज निकलते हैं और लास्ट में एक न्यूट्रॉन स्टार या ब्लैक होल बचा रह जाता है। एक और तरह का सुपरनोवा होता है जिसको टाइप 1A सुपरनोवा कहते हैं, आज उस पर बात नहीं करेंगे। ओके, तो मैंने जैसे कहा कि सुपरनोवा एक्सप्लोजन में न्यूट्रिनोज निकलते हैं, तो ये न्यूट्रिनोज को भी हमने मेजर किया था, और इसकी वजह से वो जो मैंने दिखाया था 2002 में नोबेल प्राइज मिला था रे डेविस को सोलर न्यूट्रिनोज के लिए, और मासातोशी कोशिबा को सुपरनोवा न्यूट्रिनो डिटेक्शन के लिए। तो ये उनका ये डेटा है, ये कैमियो कांडे का, ये हर एक ये जो रेड कलर का लाइन है ये एक एक न्यूट्रिनो है, और यहाँ नीचे टाइम दिया हुआ है, ये 4 अलग अलग एक्सपेरिमेंट है, ऑब्जर्वेटरी है जहाँ पे ये न्यूट्रिनोज मिले थे। तो इससे हमें पता चला था कि हाँ सच में सुपरनोवा एक्सप्लोजन से न्यूट्रिनोज निकलते हैं। आप पूछ सकते हैं कि ऐसे और भी सुपरनोवा हैं क्या हमारे आसपास, सच में हैं। उसमें से एक सबसे
रोचक है जिसका नाम है बीटलग्यूज। ये हमारे सूरज के मुकाबले 18 गुना ज्यादा वजन रखता है, 18 टाइम्स मोर मैसिव देन द सन, करीब करीब 1200 गुना बड़ा है, ऑलमोस्ट 1180 टाइम्स लार्जर, 640 लाइट ईयर दूर है हमसे। सूरज हमसे 8 मिनट दूर है, ये हमसे 640 साल दूर है। और जब ये बेटलग्यूज सुपरनोवा बनके फटेगा, वैसे आपको ये यहाँ पे तस्वीर दिख रहा होगा, आप लोगों में से जिनकी आंखें तेज है उनको समझ में आया होगा कि ये जो तारा है ये है बेटलग्यूज। ये जब फूटेगा तो ये बहुत ही इम्प्रेसिव इवेंट होने वाला है। कब होगा पता नहीं, आज से 1,10,000 साल के अंदर होने वाला है, हम तो तब तक रहेंगे नहीं, पर जब होगा चांद से भी ज्यादा रोशनी होगी उसकी, और दिन के वक्त दिखेगा 2 से 3 महीने तक, इतना इम्प्रेसिव। तो बहुत ही इम्प्रेसिव सुपरनोवा होने वाला है। अच्छा, तो हम बात करते हैं कि अच्छा ठीक है, सुपरनोवा तो हो गया, हमने आपको ये बताया कि इन तारों में ये एलिमेंट्स बनते हैं, पर आप क्यों विश्वास करें मुझ पे? मैंने आपको कह दिया कि हाँ एलिमेंट्स बनते हैं सुपरनोवा में, क्यों विश्वास करें आप? तो आपको मुझे तर्क से साबित करना पड़ेगा कि नहीं सच में सुपरनोवा में ये सारे एलिमेंट्स बनते हैं। तो देखिए हम क्या यूज करेंगे, हम यूज करेंगे ऐसा एक चीज जो हम सबने स्कूल में सीखा है। स्कूल में केमिस्ट्री में हम फ्लेम टेस्ट करना सीखते हैं कि कोई भी एलिमेंट का सॉल्ट होता है उसको हम गर्म करते हैं तो क्या है कि उसके एटम के इलेक्ट्रॉन्स ऊपर नीचे होते हैं तो उससे लाइट निकलता है और लाइट का एक कलर होता है। तो हर एलिमेंट के लाइट का कलर अलग होता है, तो उस कलर के हिसाब से हम एलिमेंट को पहचान सकते हैं। तो 3 चीजें हमें ध्यान रखनी पड़ेगी कि कलर एलिमेंट बताता है, और कलर का इंटेंसिटी कितना ज्यादा लाइट है उस पर्टिकुलर कलर का तो वो बताता है कि उस एलिमेंट का एबंडेंस कितना है, हाउ मच ऑफ दैट एलिमेंट इज प्रेजेंट। और एक चीज जो हम फ्लेम टेस्ट में नहीं देखते हैं पर ये सुपरनोवा के केस में इंपॉर्टेंट है, वो है कि अगर कोई रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, अगर कोई रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है आपके पास, तो उसका लाइट डीके करेगा हाफ लाइफ के हिसाब से। क्योंकि अगर आपके पास कोई रेडियो एक्टिव एलिमेंट है तो उसका अमाउंट टाइम के साथ साथ कम होता जाता है क्योंकि डीके होता है, और ये किस रेट से होता है ये हाफ लाइफ पे डिपेंड करता है। तो और हाफ लाइफ हर एक एलिमेंट का भी अलग होता है, तो इस डीके से भी हम पता कर सकते हैं कि कौन सा एलिमेंट था। तो ये 3 ट्रिक्स हैं हमारे पास ये पता करने के लिए कि कौन सा एलिमेंट है। तो जैसे आपको यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि सोडियम से ऐसे ही पीला वाला रोशनी निकलता है, जैसे येलो फ्लेम फॉर सोडियम, पोटेशियम हैज दिस रेडिश फ्लेम, कॉपर हैज दिस ग्रीनिश ब्लू फ्लेम, एंड दिस बोरॉन हैज अ वेरी ब्लू फ्लेम। सो हर एक एलिमेंट का अलग अलग कलर होता है। तो यही हमने यूज किया था ये पता करने के लिए कि सुपरनोवा में कौन से एलिमेंट्स बन रहे हैं। तो ये आपको जो दिखाया जा रहा है 1988 का एक पेपर है जो सुपरनोवा के जस्ट 1 साल बाद निकला है, नेचर का पेपर है, बहुत ही अच्छा पेपर है। और यहाँ है कि वेवलेंथ ऑफ लाइट कि कौन सा कलर है ये मान के चलिए, और यहां बताया जा रहा है कि कितना ज्यादा रोशनी है उस कलर का। और यहां 2 लाइन है, एक आपको यहां सॉलिड में ये ब्लैक एसएल कंटिन्यूअस वाला लाइन दिख रहा है, और दूसरा ये डॉट्स वाले लाइन है जिनको ये डैश्ड लाइन से जोड़ दिया गया है। अप्रैल 1987 में, जो यानी कि सुपरनोवा एक्सप्लोजन के 2 महीने बाद, ऐसा दिख रहा था लाइट कि कलर के हिसाब से इंटेंसिटी ऐसा था, ये फ्लैट वाला लाइन बहुत स्मूथ। नवंबर 1987 में, जो कि मान के चलिए एक्सप्लोजन के रफली 9 महीने बाद, टोटल लाइट तो कम हो गया क्योंकि हाँ तारा डिम हो गया क्योंकि एक्सप्लोजन ऑलरेडी 9 महीने पहले हुआ है, पर कुछ कुछ वेवलेंथ्स पे लाइट ऐसे पीक्स दिखने लगे। और ये जो पीक है ये स्पेसिफिक निकल का पीक है, तो हमें पता था कि ये जो वेवलेंथ है, ये जो कलर है, इससे ये पता चलता है कि निकल बना है यहाँ पर। इसी तरह और भी डेटा है जिससे पता चलता है कि सुपरनोवा में बहुत सारे दूसरे एलिमेंट्स बने हैं अप टू आयरन एंड निकल। तो इसी का और भी डिटेल्ड वर्शन है, ये 2017 में यूरोपियन स्पेस ऑर्गेनाइजेशन का बनाया हुआ प्लॉट है, बहुत सुंदर प्लॉट है, जिसमें आप देखिए यहाँ पे 4000 दिन तक
इस सुपरनोवा को स्टडी किया गया है. 4000 दिन मतलब रफली मान के चलिए 10-12 साल से ज्यादा. और ये जो कर्व है ये हर पॉइंट पे ये बताया जा रहा है कि कितना ज्यादा लाइट निकल रहा है. तो शुरू में तो ऑफकोर्स बहुत ज्यादा ब्राइट था ये सुपरनोवा, फिर डिम होता चला गया, पर कलर भी चेंज हुआ जैसे जैसे टाइम बदला. पहले ब्लू था फिर रेड हुआ, और ये जो कलर जैसे चेंज हुआ, किस तरह से चेंज हुआ, कौन सा कलर पहले आया बाद में आया, किस तरह से चेंज आया, इससे हमें पता चलता है कि कौन से एलिमेंट्स बने हैं. जैसे यहाँ पे कोबाल्ट बना है पता चला हमको, टाइटेनियम बना है, निकल बना है, आयरन बना है, और उससे पहले के सारे कार्बन ऑक्सीजन वगैरह तो हैं. तो इससे हमें पता चला कि ये सारे एलिमेंट्स बने हैं. पर हमें ये भी पता चला कि आयोडीन, सिल्वर, गोल्ड, ये एलिमेंट्स यहाँ नहीं बने हैं. तो हमारा उद्देश्य था ये बताना कि हम क्या हैं और हमें किसने बनाया. तो हमने ये बताया कि हम परमाणुओं का भंडार है. वी आर अ बंडल ऑफ एटम्स एंड वी दीज एटम्स आर मेड इन स्टार्स. सो हाइड्रोजन, हीलियम तो ठीक है हमने बता दिया, अर्ली यूनिवर्स में बिग बैंग में भी बने हैं, फिर सूरज में भी बन रहे हैं, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन वगैरह से लेके आयरन तक सुपरनोवा में बन गए. पर हमें तो आयोडीन भी चाहिए, और हमें पता है कि हमारे आसपास गोल्ड, सिल्वर ये सब भी है, तो ये कहां से आए? तो इनको अब बताते हैं. इनका ये है कि अल्फा पार्टिकल जोड़ने से ये बनते नहीं है, क्योंकि वो बनने के बजाय, बल्कि वो जो आप बनाना चाहते हैं वो टूट के और भी छोटे छोटे पार्टिकल और छोटे वाले एलिमेंट्स बनते हैं. तो निकल से ज्यादा ऊपर जाने के लिए ये अल्फा प्रोसेस काम नहीं करता. सो अल्फा प्रोसेस कैनॉट गिव यू द एलिमेंट्स बियॉन्ड निकल. तो इसका कारण ये है कि आयरन बहुत स्टेबल है, बहुत स्टेबल न्यूक्लियस है. ये एक अलग तरह का पीरियोडिक टेबल है जिसमें यहाँ इस एक्स एक्सिस पे, हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे ज्यादा न्यूट्रॉन वाले एलिमेंट्स दिखाए जा रहे हैं, और वर्टिकल वाले में ज्यादा प्रोटॉन वाले. जो हमारे फेमिलियर एलिमेंट्स हैं वो सारे ये ब्लैक वाले हैं, और ये जो ब्लू और रेड वाले हैं ये रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स हैं, जो कि हमारे जाने पहचाने एलिमेंट्स के कजन्स हैं, जिसमें शायद एक या दो ज्यादा प्रोटॉन है, या एक या दो ज्यादा न्यूट्रॉन है, या एक या दो कम न्यूट्रॉन है, तो उससे ये आइसोटोप्स बन जाते हैं. आयरन बहुत स्टेबल है, और इससे आगे जाना ये डायगोनली ऊपर की तरफ बहुत असंभव होता है अल्फा प्रोसेस की वजह से. तो ये प्रॉब्लम को हमें सॉल्व करना है. और ये कैसे हुआ? ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तभी हम बता पाएंगे कि आयरन, निकल इत्यादि के आगे के जो एलिमेंट्स हैं वो कैसे बने. तो ये कैसे बनाएंगे हम ये दूसरे एलिमेंट्स? इसके लिए ऐसे चीज की जरूरत जहां बहुत न्यूट्रॉन्स है. तो पहले मान लीजिए आप बहुत सारे न्यूट्रॉन्स इकट्ठा कर, जैसे आपके पास निकल है, आप उसमें बहुत सारे न्यूट्रॉन्स ऐड कर दीजिए इतने तेजी से कि डीके करने के पहले आप बहुत सारे न्यूट्रॉन्स ऐड कर दीजिए, और उसके बाद क्या होगा कि वो पूरा निकल और ये सारे न्यूट्रॉन्स ऐड हुए हुए ये जो बंडल है ये छोटे टुकड़ों में बटने के बजाय ये न्यूट्रॉन डीके करेगा, बीटा डीके, और आप ऊपर की तरफ जाएंगे कि न्यूट्रॉन प्रोटॉन बनता है तो आप ऐसे ट्रेवल करते हैं. तो क्या है कि आप यहां से यहां जा पाएंगे बाई डूइंग अ बीटा डीके ऑफ द एब्जॉर्ब्ड न्यूट्रॉन्स. तो आप आयरन से आगे ऐसे ये दूसरे एलिमेंट्स बना सकते हैं. तो ये है रूट, दिस इज द स्ट्रेटेजी टू मेक एलिमेंट्स बियॉन्ड आयरन एंड निकल. पर ये तभी संभव है जब आपके पास बहुत सारे न्यूट्रॉन्स, यू हैव टू बी इन अ वेरी न्यूट्रॉन रिच एनवायरमेंट. और ये कहां होता है? आप लोगों में से काफी लोग समझ गए होंगे, ये होता है न्यूट्रॉन स्टार्स में, क्योंकि वो तो पूरी के पूरे न्यूट्रॉन से ही बने. तो वहां क्या हो सकता है कि कोई भी एलिमेंट आप लीजिए, उसमें आप न्यूट्रॉन ऐड कीजिए, तो उसका मास ए जो है वो एक बढ़ गया, और इससे थोड़ा एनर्जी एमिट हुआ, और इस रिएक्शन, ये केमिकल रिएक्शन आपने स्कूल में भी देखा होगा, जैसे समथिंग एक्स प्लस न्यूट्रॉन गोज टू समथिंग विथ मोर मास, हायर आइसोटोप विथ सम एनर्जी, और ये जो हायर आइसोटोप है ये अगर बीटा डीके करेगा तो ए विल बिकम, जेड विल बिकम जेड प्लस वन, तो ये एक एलिमेंट नंबर आपका बढ़ेगा. तो ऐसे हायर एलिमेंट्स बनते हैं, और ये करने के लिए आपको बहुत सारे न्यूट्रॉन्स की जरूरत है. इनफैक्ट ये इक्वेशन हमें बताता है कि कितने न्यूट्रॉन्स चाहिए.
और इस प्रोसेस में भी न्यूट्रिनोज का योगदान है, क्योंकि न्यूट्रिनोज की संख्या अगर ऊपर नीचे हो जाए तो ये न्यूट्रॉन्स की संख्या ऊपर नीचे होती है। तो डिटेल में ना जाते हुए हम आगे बढ़ेंगे। न्यूट्रॉन स्टार्स में दूसरे एलिमेंट्स तैयार होंगे, और क्योंकि न्यूट्रॉन स्टार्स आर ऑलमोस्ट 100% मेड ऑफ न्यूट्रॉन्स, तो इसको भी हमने देखा है। जैसे आप देखेंगे कि ये जो ये बड़ा जो पिक्चर है ये आपको दिख रहा है, इसका ये छोटा सा पार्ट हमने यहाँ जूम कर लिया है, और ये जो ब्राइट जो सोर्स आपको बीच में दिख रहा है ये है गैलेक्सी। इस पे ध्यान मत दीजिए, इसका कोई लेना देना नहीं है हमारा। ये जो आपको एक दूसरा सोर्स दिख रहा है जो पहले ब्राइट है और फिर डिम हो जाता है, ये दो न्यूट्रॉन स्टार्स आपस में जब टकराते हैं, व्हेन देयर इज अ कोलिजन ऑफ टू न्यूट्रॉन स्टार्स, दिस इज अ सिग्नल ऑफ दैट। तो दिस वॉज ओनली सीन इन 2017, बहुत ही रिसेंटली। तो ये जो कहानी है कि हम कौन है, कहाँ से आए, हमारे एटम्स कहाँ से आए, ये बहुत लंबी कहानी है। ये कुछ नहीं तो 60-70 साल पुरानी कहानी है, पर इस कहानी का अंजाम हमने लास्ट 2-3 साल में दिया है, और उसके बाद ये लास्ट पार्ट मैं आपको बताता हूँ। तो हुआ क्या कि 2017 में ग्रेविटेशनल वेव डिटेक्टर्स एक्टिव थे, तो इसके बारे में तो आपने पहले भी सुना होगा, मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। तो बट देर आर ग्रेविटेशनल वेव डिटेक्टर्स विच सॉ अ सिग्नल। तो सिग्नल क्या है कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि एक ऐसा लाइन सा दिख रहा होगा आपको, यहाँ टाइम के हिसाब से फ्रीक्वेंसी बताया जा रहा है, और कलर बताता है कि कितना ज्यादा लाउड है ये साउंड। तो ये मान के चलिए कि ये जो ग्रेविटेशनल वेव डिटेक्टर्स है ये एंटेना के तरह है, रेडियो एंटेना के तरह, बट ये रेडियो वेव्स की वजह ग्रेविटेशनल वेव्स को मेजर करते हैं। तो और सिग्नल का फ्रीक्वेंसी ऐसे चेंज हुआ, तो ये जो पर्टिकुलर सिग्नल है इससे हमें पता चला कि कहीं पे दो न्यूट्रॉन स्टार्स आपस में ऐसे एक दूसरे के आसपास घूमते हुए एक दूसरे से टकराए, और टकराने की वजह से ये हमें सिग्नल मिला। तो इस सिग्नल को 2-3 जो हमारे डिटेक्टर्स थे उसकी वजह से हमने ये पता किया कि ये कहां आकाश में किस तरफ से ये सिग्नल आया, ये हमें पता चल गया। तो जब हमें ये पता चल गया कि किस तरफ से सिग्नल आया, तो बहुत जल्दी दूसरे टेलीस्कोप्स को बताया गया कि अरे उस तरफ देखो, कुछ तो इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो काफी सारे जो टेलीस्कोप्स थे उन्होंने बहुत जल्दी अपने टेलीस्कोप्स घुमाए और आसमान में उस तरफ देखा जहां से ये ग्रेविटेशनल वेव्स दिखा था। तो और फिर क्या दिखा कि ये ऑप्टिकल टेलीस्कोप में हमें ये सोर्स दिखा, इसका ग्रेविटेशनल वेव 170817। अगेन दिस नेम्स आर गिवन इन टर्म्स ऑफ 2017 17th August, दैट्स द नोमेनक्लेचर। और ये सोर्स दिखा, ये ऑप्टिकल इंफ्रारेड में है या एक्स रेज में है, और सो काफी सारे टेलीस्कोप से हमें ये कोलिजन ऑफ न्यूट्रॉन स्टार देखने को मिला। तो फिर इसको बहुत डिटेल में स्टडी किया गया, और ठीक जैसे ही मैंने आपको कहा कि फ्लेम टेस्ट कर सकते हैं सुपरनोवा का, तो इसका भी फ्लेम टेस्ट कर सकते हैं कि इससे जो रोशनी आ रही थी उसका इंटेंसिटी, उसका कलर, और टाइम के साथ ये इंटेंसिटी और कलर का चेंज ये हमने देखा। तो जैसे यहाँ एक्स एक्सिस पे कलर है, वाई एक्सिस पे इंटेंसिटी है, और ये जो अलग अलग लाइंस हैं ये टाइम के साथ साथ है। ये पहले है, ये 8:21 लिखा हुआ है, ये एक दिन इसके बाद के दिन का है, उसके 2 दिन बाद का है, उसके 3 दिन बाद का है, उसके फिर 1 दिन बाद। और तो ये 4-5 दिनों तक इसको स्टडी किया गया, और ये जो पैटर्न है इससे हमें पता चला कि कौन से एलिमेंट्स बन रहे हैं, कैसे बन रहे हैं। और इससे हमें पता चला कि आयरन के बाद के, निकल के बाद के जो सारे एलिमेंट्स हैं वो न्यूट्रॉन स्टार कोलिजन्स में बन रहे हैं। तो ये दाहिनी साइड में ये जो, तो ये बाएं साइड में ये जो डेटा आप देख रहे हैं ये सच में टेलीस्कोप से लिया हुआ डेटा है, और बाएं साइड से जो दिखा रहा हूं मैं आपको ये कंप्यूटर सिमुलेशन है जिसमें कि ये सारा कैलकुलेशन करके बताया गया है कि कलर कैसे चेंज होगा। तो जैसे ये काले में बताया गया कि टोटल लाइट कैसा रहेगा, ब्लू में बताया गया है कि लाइटर एलिमेंट्स की वजह से लाइट कितना आएगा, और रेड में हेवियर एलिमेंट्स की वजह से लाइट कितना आएगा। और आपको दिख रहा है कि जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाता है, ये 1.5 दिन बाद, ये 7.5 दिन बाद में ये हेवी एलिमेंट्स तैयार होते हैं, कि न्यूट्रॉन स्टार जब टकराता है पहले लाइट एलिमेंट्स बनते हैं
फिर हैवी एलिमेंट भी बनते हैं. Basu, can you be able to wrap up in a couple of minutes, maybe? Yeah, 2-3 minutes. Yeah. Okay. So, ऐसे दूसरे elements बनते हैं. तो अभी हमको ये समझ में आया कि periodic table में ये जो सारे elements हैं, all these elements in the periodic table, how are they created? So, they are created in supernovae and neutron star mergers. And there are a couple of other sources. आज हमें time नहीं है उनके detail में जाने के लिए. तो ये सारे elements ऐसे बनते हैं. तो और लास्ट एक चीज पे डिस्कस करने के बाद मैं अपना व्याख्यान समाप्त करूंगा. ये कि ये जो सारा खेल है एलिमेंट्स बनने का, इसमें न्यूट्रिनोज का योगदान है. ये तो आपको दिखा ही, क्योंकि ये सारे न्यूक्लियर रिएक्शंस हैं उसमें न्यूट्रिनोज होते हैं. तो ये न्यूट्रिनोज किसी भी स्टार से बाहर आते हैं. तो मैंने आपको बताया था कि न्यूट्रिनोज ऑसिलेट करते हैं. सूरज के केस में ये न्यूट्रिनो ऑसिलेशंस का इफेक्ट तो हमने देख लिया है, पर सुपरनोवा और न्यूट्रॉन स्टार मर्जर के केस में ये न्यूट्रिनो ऑसिलेशंस का इफेक्ट क्या होगा और इसका क्या इंपैक्ट होगा एलिमेंट्स के सिंथेसिस पे? तो ये अभी तक हमने डिटेल में स्टडी नहीं किया है और ये करंट टॉपिक का रिसर्च है. तो इसमें काफी डिटेल्स हैं जिसपे काफी लोग काम करते हैं. इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यूजुअली न्यूट्रिनोज डू नॉट इंटरैक्ट विद ईच अदर, दे डू नॉट इन्फ्लुएंस ईच अदर. न्यूट्रिनोज ऐसे ही बहुत कम इंटरैक्टिंग है, और दो न्यूट्रिनो की बात करो तो और भी कम. पर इस तरह के सुपरनोवा या न्यूट्रॉन स्टार्स में न्यूट्रिनोज के आपस में इंटरैक्शंस की वजह से फ्लेवर चेंज होता है, और ये बहुत इंटरेस्टिंग एक फेनोमेनन है जिससे ये न्यूक्लियोसिंथेसिस यानी कि क्रिएशन ऑफ एलिमेंट्स, जैसे ये विभिन्न एलिमेंट्स कैसे बनते हैं, इस पे असर पड़ता है. और ये बहुत इंपॉर्टेंट अनसॉल्व प्रॉब्लम है जिस पे काफी लोग काम कर रहे हैं. तो इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता के खत्म करूंगा, वो ये है कि जब न्यूट्रिनोज की डेंसिटी बहुत ज्यादा होती है, तो मैंने जो आपको बताया कि घड़ी जैसे घूमती है, तो ये घड़ी के घूमने का जो रेट है वो बदल जाता है और अलग तरह का न्यूट्रिनो ऑसिलेशन होता है, जिसमें काफी रोचक काफी इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं जिसमें हम आज डिटेल में नहीं जा पाएंगे. पर एक बात ये कहूंगा कि उसमें एक बहुत मजेदार बात ये होती है कि जो सारे न्यूट्रिनोज हैं वो साथ में ऑसिलेट करते हैं. कि वो मान के चलिए कि हम सभी की घड़ियां एक दूसरे से बिल्कुल यू नो सिंक्रोनाइज्ड हो गई, तो वैसा तो यूजुअली द न्यूट्रिनोज ऑसिलेट इंडिपेंडेंटली, बट व्हेन यू हैव लॉट्स ऑफ न्यूट्रिनोज टुगेदर देयर ऑसिलेशंस आर सिंक्रोनाइज्ड, दे ऑल हैपन टुगेदर. दिस इज कॉल्ड कलेक्टिव न्यूट्रिनो ऑसिलेशन. और दूसरा मजेदार बात यह है कि यूजुअली ये ऑसिलेशन ज्यादा नहीं होता है, कि मतलब आप दूसरे फ्लेवर में जाने का प्रोबेबिलिटी द चांस इज वेरी स्मॉल, बट बिकॉज ऑफ दिस कलेक्टिव नेचर देयर इज एन इंस्टेबिलिटी और बहुत ज्यादा परिमाण में न्यूट्रिनोज अपने फ्लेवर चेंज कर सकते हैं. तो ये दिस इज द यूनिकनेस ऑफ दिस कलेक्टिव न्यूट्रिनो ऑसिलेशंस. और ये जब होता है तो इसका अलग इंपैक्ट होता है. तो आप मान के चलिए कि आप दो तरह के न्यूट्रिनोज लीजिए, रेड और ब्लू. एबल टू रैप अप, या अनदर मिनट. या सो उनके नंबर्स एक्सचेंज होते हैं और उसकी वजह से ये जो न्यूक्लियोसिंथेसिस एलिमेंट्स का प्रोडक्शन है वो भी इस पे फर्क पड़ेगा. तो ये आपको दिखाया गया है यहाँ पे, जैसे ये ग्रीन है जब फ्लेवर एक्सचेंज नहीं हुआ है, और येलो ये कैलकुलेशन है, ये डेटा नहीं है. पर हम आशा करते हैं कि आगे जब हम और भी डेटा मेजर करेंगे ऐसे न्यूट्रॉन स्टार्स और सुपरनोवा से, हम इसके बारे में और भी ज्यादा जानकारी आपको दे पाएंगे. तो ये यहाँ पे मैं खत्म करना चाहूंगा. तो इस पे बहुत काम हो रहा है, बस ये लास्ट स्लाइड है मेरा. तो मेरा कहना ये है कि हम एटम्स से बने हैं और हमारे जो सारे एटम्स हैं वो सुपरनोवा में और न्यूट्रॉन स्टार्स में बने हैं, और न्यूट्रिनो ऑसिलेशंस इन एटम्स के बनने में कुछ योगदान रखता है. तो एक हिसाब से हम ये कह सकते हैं कि यू नो वी आर ऑल यू नो स्टार्स. पर आज कल के न्यूज के हिसाब से इस पे भी ध्यान रखा जाना चाहिए. चलिए, तो इस पे इसी बात पे मैं अपना टॉक खत्म करता हूँ. थैंक यू वेरी मच फॉर योर अटेंशन एंड was an honor speaking. Thank you very much. Thank you, Basu. So we are running a little late, but we will take maybe a couple of questions.
And so, you know, the registrar George Anthony has asked a question, so let me put it to you. Can we replicate the reactions in the stars in our labs and probably produce elements at our will, maybe a lot of gold or platinum? Yes, indeed. So we have done that. In fact, many of the elements have been made in the lab. In fact, there have been elements made in the lab that cannot be made in stars. So, jaise yahan pe main agar jaun, ye jo gray color mein ye jo elements hain, ye many of them have been only made on Earth. यहाँ पे मैंने कुछ एलिमेंट्स को तो दिखाया भी नहीं है जो 94 के बाद वाले हैं, वो तो सिर्फ अर्थ पे मतलब लैब में ही बने हैं, कहीं और बने भी नहीं है. सो देयर आर मेनी सच एलिमेंट्स इनडीड. वन मोर क्वेश्चन नाउ फ्रॉम यूट्यूब, दिस इज द लास्ट वन आई विल टेक, वी आर रनिंग अ बिट लेट. द क्वेश्चन इज, इफ हेवी एलिमेंट्स आर मेड इन न्यूट्रॉन स्टार्स, हाउ डिड दे रीच अस एट ऑल? ओके, सो जब सुपरनोवा एक्सप्लोजन होता है तो एक्सप्लोजन का जो सारा डेब्रीज है वो पूरे ब्रह्मांड में स्प्रेड हो जाता है. सिमिलरली जब न्यूट्रॉन स्टार कोलिजन होता है तो उसका भी जो सारा मलबा है, जो डेब्रीज है, वो ऐसे ही पूरे गैलेक्सी में फैलता है. उसके बाद फिर वो ठंडा होता है, फिर संघनित होता है, उससे नए तारे बनते हैं, नए प्लैनेट्स बनते हैं, फिर प्लैनेट पे हमारे जैसे ह्यूमन बीइंग्स बनते हैं. तो इस तरह से ये एलिमेंट्स हम तक पहुंचते हैं. ओके, थैंक यू वासुदेव, थैंक यू फॉर दिस वेरी वेरी नाइस टॉक एंड वेरी एंटरटेनिंग टॉक. वेरी वंडरफुल टॉक. रणदीप, कैन यू प्लीज अलाउ मी 1 मिनट, वन आई वांट टू आस्क सम वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अबाउट न्यूट्रिनो फिजिक्स. ओके, वन क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन. यस, दिस इज द लास्ट वन. Our TIFR scientists, in every public website, they will flash first slide, neutrino discovered at Kolar Goldfields underground mines. Why did they abruptly abandon underground facilities at Kolar Goldfields and went to accelerator experiment D0 and CMS, and then came back to INO experiment, and they started building the INO experiment, and concept started in 2000. And now 2021, still nothing safe has taken place. Already 2 Nobel Prizes awarded on neutrino physics. And is it worthy to do INY experiment in India now using public money? That is my comment. Yeah, okay. So Basu, maybe do you want to answer? That's more of a question. It's a very interesting question. Yeah. I think it's very worth to do neutrino experiments in India. Let's get that out of the way first. So, I think हमें करना चाहिए neutrino experiment. ये हमारे लिए अच्छा रहेगा. Details हम बाद में भी बात कर सकते हैं. I think ये experts के लिए है थोड़ा. Okay, thank you. Thank you, Basudev, and thanks everybody for being here. It was a very wonderful and nice talk. And I will hand it back to Smita Rupa to continue for the next part of the program onto the service award for the staff members of TIFR. Over to you, Smita Rupa. So, thank you, Professor Dasgupta. That was a really wonderful talk.